खूबसूरत लड़की एटीएम से पैसे निकालने आई। पैसे तो मिल गए, लेकिन साथ में मशीन ने एक मदद की पुकार वाला कागज भी बाहर निकाला। लड़की ने तो बिना देखे उसे कूड़ेदान में फेंक दिया। थोड़ी देर बाद एक आदमी आया और उसने भी पैसे निकाले और उसे भी एक मदद वाला नोट मिला। तभी उसे जोर जोर से बचाओ कह रहे आदमी की आवाज सुनाई देती है। आदमी सतर्क हो गया, उसे लगा कोई कैमरा प्रैंक कर रहा है, इसलिए आदमी वहाँ से चला गया। फिर एक दूसरी लड़की आई। एटीएम ने पैसे निकालने वाली स्लॉट को रोक दिया और फिर वही मदद का नोट बाहर निकाला। नोट में लिखा था, अगर पुलिस को कहीं नहीं बुलाओगे तो तुम्हें पैसे नहीं मिलेंगे। मजबूर होकर लड़की ने इमरजेंसी नंबर पर कॉल किया और बोली कि एटीएम मशीन उस पर पुलिस बुलाने का दबाव डाल रही है। ऑपरेटर यह सुनकर हक्का बक्का रह गया। तभी पुलिस वहां आ पहुंची। अंदर के हालात देखने के लिए उन्होंने एक कैमरा एटीएम के अंदर डाला और सचमुच टेक्नीशियन को अंदर फंसा हुआ देखते हैं। फिर क्या, उन्होंने तुरंत इलेक्ट्रिक आरी उठाई और दरवाजे कांच काटने लगे। फिर दरार में लोहे की छड़ डालकर दोनों ने जोर लगाया। फिर तुरंत पीछे हटे और एटीएम का दरवाजा फाइनली खुल गया। बेचारा अंदर फंसा टेक्नीशियन पसीने से तर रहा था, लेकिन आखिरकार सुरक्षित बाहर आ गया। फायर फाइटर्स ने वैसे तो बहुत कुछ देखा था, लेकिन ऐसी घटना वाकई पहली बार देखी थी।